मिला ना प्यार जिसे मा का उम्र फर उसको हर एक चेहरे में बस मा दिखाई देती है रब पे हम पर करम नहीं होते, मा न होती तो हम नहीं होते मा से अच्छी मेरे भगवान की सूरत ही नहीं, मा है मौजूद तो मंदिर की जरूरत दास्ता से बड़ी जंजीर नहीं होती है, जिगर से बढ़के कोई पीर नहीं होती है कोई भगवान हो रह्मान या सुल्तान कोई, मा से बढ़कर कोई तस्वीर नहीं होती ती कविताओं को मिले आपके बेशुमार प्यार का बहुत बहुत आभार भगवान ने जब सोचा कि वो हर घर में नहीं रह सकता तो उसने माँ बनाई और अपने प्रत्मिति के रूप में हर घर में भेज दी जरा सोचें कि माँ हमारे जनम के समय क्या क्या कश्ट उठाती है अपनी जान तक दाओं पर लगाती है कैसे कैसे हमें पाल पोसकर बढ़ा करती है और हम बड़े होकर माँ बाप के साथ कैसा प्योहार करते हैं उनकी सेवा करने से बच्चते हैं कई बार उन्हें ब्रधास्रम मेरा निवेदन है कि यदि आपके माता-पिता जीवीत है तो उनकी भरपूर सेवा करें उनके आशीस लेकर घर से बाहर निकलें और अगर देह रूप में विद्यवान नहीं है तो वर्ष में एक दिन उनकी स्मृतियों को समर्पित करें उन्हें याद करके अपनी सद्धा संजली दे आपका घर हमेशा सुक समर्थी से भरा रहेगा और आपके बच्चों में संस्कार जब आप फुली तो अम्मा की गोदी का एक सहारा था उसका नन्हा सा आचल मुझको मूमंडल से प्यारा था उसके चेरे की जलक देख चेहरा फूलों सा खिलता था उसके आचल गी एक पूंद से मुझको जीवन मिलता था हाथों से बालों गोनों चापैरों से खूब प्रहार किया फिर भी उसमा ने कुछ कारा हमको जी भर के प्यार किया मैं उसका राजा बेटा था वो आथ ठतारा कहती थी मैं पनू पुढ़ा पे में उसका बस एक सहारा कहती थी उंगली को पतर चलाया था पढ़ने विद्या ले भेजा था मेरी नादानी को भी दिज अंतर में सदा सहे जा था मेरे सारे कृष्णों का वो फोरत जवाब बच जाती थी मेरी राहों के काटे चुनगों कुन गुलाब बच जाती थी मैं बढ़ा हुगा तो खौल जिसे इक रोग प्यार काने आया जिस दिल में मागी मूरत थी वो रामकली को दे आया चादी की पति से भाब बना अपने रिष्टों में छूल गया अब करवा चोथ मनाता भूमा की ममता को भूल गया हम भूल गए उसकी ममता मेरे जीवन की थाती थी हम भूल गए अपना जीवन वो अमरित वाली चाती थी हम भूल गए वो खुद भूखी रह करके हमें खिलाती थी हम को सुखा बिस तर दे कर खुद नीले थे सो जाती थी हम भूल गए उसने ही होटों को भाशा सिखलाई थी मेरी नीदों के लिए रात भर उसने लोरी गाई थी हम गूल पेर गलती पर उसने डाटा समुझाया था बन जाओ पुरी नजर से खालाटी का सदा लगाया था हम पड़े हुए तो ममता वाले सारे बंधन तोड़ाए बंगले में गुत्ते पाल लिये मां को गता सम्झोडाए उसके सपनों का महल किरा कर खंकर खंकर बीन लिये खुदगर्जी में उसके सुभाग के आभू चंतक छीन लिये हम मां को घर के मटवारे की अमिलाशा तक ले आए उसको पावन मंदिर से डाली की भाशा तक ले आए मा की ममता को देख मौत भी आगे से हट जाती है गर्मा अपमानित होती धर्ती की छाती पट जाती है गर को पूरा जीवन दे कर बेचारी मा क्या पाती है रूखा सूखा खा लेती है पानी पी कर सो जाती है जो मा जैसी देवी घर के मंदिर में नहीं रख सकते हैं वो लाखों भुन्य भले कर ले इनसान नहीं बन सकते हैं मा जिसको भी जल दे दे वो कौधा संतल बन जाता है मा के चरणों को छू कर पानी गंगा जल बन जाता है मा के आँचलने युगों युगों से भगवानों को पाला है मा के चरणों में जन्नत है गिर जागर और शिवाला है मा तविरा की साखी जैसी मा दूसी की चौपाई है मीरा बाई की पदावली खुश्रों की अमर रुबाई है मा आंगन की दुलसी जैसी पावन बरगद की छाया है मा वेदरिचाओं की गरिमा मा महा काव्य की काया है मा मान सरोवर ममता का मा गोवु की उचाई है मा परिवारों का संगम है मा रिस्तों की गहराई है मा हरी दूब है धर्ती की मा के सरवाली क्यारी है मा की उपमा के वलमा है मा हर घर की फुलवारी है सातों सुर नर्तन करते जब कोई मा लोरी गाती है मा जिस रोटी को छूलेती है वो प्रसान बचाती है मा रस्ती है तो धर्दी का जर्रा जर्रा मुस्काता है देखो तो दूर छिपिज अंबर थर्गी को सीस चुताता है माना मेरे घर की दिवारों में चंदासी सूरत है पर मेरे मन के मंदिर में बस बेवल मा की मूरत है मा सरस्वती लच्मी दुरगा अनुसुया मरियम सीता है मा बावनता मेरा मुचरित मानस है भगवत कीता है अम्मा तेरी हर बात मुझे वर्दान से मढ़कर लगती है हे मा तेरी सूरत मुझे को भगवान से मढ़कर लगती है सारे दीरत के पुन्य जहां मैं उन चरणों में लेटा हूँ जिनके कोई संतान नहीं मैं उन माओं का बेटा हूँ हर घर में मागी पूजा हो ऐसा संकल बोठाता हूँ मैं दुनिया की हर माँ के चरणों में ये सिस चाता हूँ